الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الا ان اولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون صدق الله العظيم وقال النبي صلى الله عليه وسلم تحفة المؤمن الموت او كما قال صلى الله عليه وسلم محترم دوستو اور عزیز ساتھیوں اللہ تعالی شان و بے پناہ فضل و کرم اس کا احسان ہے اسلام تمام کو کچھ دین کی بات کہنے اور سننے کے لیے قبول فرمایا ہے۔ دوستو بزرگوں، قرآن کریم کی جو آیت کریمہ تلاوت کی گئی ہے، اللہ تعالی نے ایمان والوں کو اور خاص طور پر ایمان والوں کو ہی کہ بسا اوقات ایسا لگتا ہے جب انسان اور ایمان والا اللہ تعالیٰ کو بھول کر کے زندگی گزارتا ہے، اللہ تعالیٰ سے دور ہو کر کے زندگی گزارتا ہے، اللہ تعالیٰ کے احکامات سے دور ہو کر کے زندگی گزارتا ہے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے، آپ کے بتائے ہوئے طریقوں سے دور ہو کر کے اپنی ایک نئی دنیا کو دیکھتا ہے، اس میں اپنی کامیابی کو سمجھتا ہے۔ تو دوستو، انسان کو، ایمان والوں کو پھر جو ہے آہستہ آہستہ جب اس میں اپنی وہ کامیابی کو دیکھتا رہتا ہے اور اس میں اپنی کامیابی کو ڈھونڈ رہا ہوتا ہے، تو چونکہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے دوری بنائی ہے اور احکامات سے دوری بنائی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے دوری بنائی ہے، آپ کے بتائے ہوئے طریقوں سے دوری بنائی ہے، تو پھر کیا ہوتا ہے، اسے پھر موت سے ڈر لگنے لگتا ہے۔ جبکہ موت کوئی ڈرنے والی چیز نہیں ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عمر رضی اللہ عنہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان نقل کرتے ہیں کہ تحفۃ المؤمن الموت، کہ ایمان والوں کا تحفہ جو ہے وہ موت ہے، ایمان والوں کے لیے موت ایک تحفہ ہے، اس کو ایک اپنے اعمال کے گزارے ہوئے زندگی کو کا صلہ ملنے کے لیے اور اپنی جو ہے بوئی ہوئی زندگی کو، جو اس نے فصل یہاں پر بوئی ہوئی ہے اسے کاٹنے کے لیے ایک جگہ پر جانا ہے جہاں وہ اپنی جو ہے اپنی جو فصل ہے اس فصل کو وہ کاٹنے والا ہے اور دوسرے وہ اللہ تعالیٰ کی رضامندی کو پانے والا ہے، اور جو اس نے دنیا کے اندر مشقت اٹھائی ہے، جن تکلیفوں کو اس نے اٹھایا ہے، جن پریشانیوں میں وہ رہا ہے، اس سے آزادی یہ موت اس سے دلائے گی اور ہمیشہ ہمیشہ آرام وہاں ملے گا اور من چاہی زندگی گزارنے کا ایک اوسر ملے گا، ایک طریقہ ملے گا اسے کہ دنیا کے اندر اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق زندگی کو گزارا ہے اس نے، اور جو شخص دنیا کے اندر رب چاہی زندگی، ایک من چاہی زندگی، تو ایک رب چاہی زندگی ہے، تو رب چاہی زندگی جو گزارے گا اللہ تعالیٰ کی مرضی کے مطابق اپنی صبح شام کو وہ جو ہے گزارے گا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی مرضی کے مطابق اپنی صبح شام وہ جو ہے گزار رہا ہے، تو دوستوں وہ جیسے ہی وہ انسان جو ہے اسے موت آئی اور دنیا سے وہ چلا گیا، تو اب اسے من چاہی زندگی کو گزارنے کا جو ہے ایک آزادی ملے گی، اور دنیا کے ہمیشہ ہمیشہ پریشانی سے، ہمیشہ ہمیشہ مصیبت سے، یہ جو دنیا کے اندر مصیبتوں کو وہ پریشان جو ہے برداشت کر رہا تھا، ان تمام پریشانیوں سے اسے نجات ملے گی، ورنہ اور کوئی طریقہ نہیں ہے کہ دنیا کے اندر رہ کر کے اپنی من چاہی زندگی گزارنے کا اسے کوئی راستہ مل جائے اور اس حال میں اللہ تعالیٰ اس سے راضی ہو، یہ نہیں ہو سکتا ہے۔ بلکہ اللہ تعالیٰ نے یوں فرمایا ہے کہ ایمان والوں کے لیے، سارا مسئلہ ایمان والوں کا ہے، مسئلہ غیروں کا نہیں ہے،
मसला ईमान वालों का है। ईमान वालों के लिए एक जगह पर यूं है कि दुनिया उनके लिए पेट खाना है। किसके लिए? दुनिया ईमान वालों के लिए पेट खाना है, यानी एक तरह से कैद खाने में रह करके, जेल के अंदर रह करके, जिस तरह से वो कैदी जो है वो अपनी मनचाही जिंदगी गुजारने का इख्तियार नहीं रखता है। उसे अपने सारे सुबह शाम और अपना खाना पीना जो कुछ है वो सब के सब वहाँ का जो रूल है, वहाँ के जो कायदे कानून है, उनके मुताबिक अपनी जिंदगी को गुजारना पड़ेगा। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाए, एक ईमान वाला अपनी दुनियावी जिंदगी को वो इस तरह से समझे कि गोया के मैं कैद खाने के अंदर हूँ। अब कैद खाने का मतलब ये है कि क्या आपको दुनिया में अपनी जिंदगी गुजारने का इख्तियार नहीं है? ऐसा नहीं है, बल्कि दोस्तों वो इस तरह से अपने आप को कैद खाने में यूँ समझे कि अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल की मर्जी के मुताबिक जिंदगी गुजारने का मुझे जो है यहाँ पर पाबंद बनाया गया है कि जो मैंने कलमा पढ़ा है और मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी का दम भरता हूँ तो मेरी जिंदगी में हर वो चीज़ नहीं है जो एक आम इंसान, जो जिस तरह से गैर लोग जो है अपनी जिंदगी गुजारने का इख्तियार रखते हैं, इख्तियार का ईमान वाला भी रखता है, लेकिन दोस्तों वो उसे जो है इख्तियार रखने के बावजूद, उसे तमाम इख्तियारात होने के बावजूद वो हर चीज़ वो कर सकता है, लेकिन यूँ वो नहीं करता है इसलिए कि उसने कलमा पढ़ा हुआ है और उसकी ज़िंदगी में अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमा बरदारी है, इताअत गुजारी है और उसने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी का दम भरा है, तो अब क्या है इसकी ज़िंदगी के अंदर एक फ़र्क नुमाया होना चाहिए जो गैरों से इसकी ज़िंदगी को अलग करता है कि लोग, गैर लोग जो अपनी ज़िंदगी को गुजारते हैं उनके लिए दुनिया सब कुछ है और यही उनका अव्वल है, यही उनका आखिर है। वो ये समझते हैं हमें सब कुछ यहीं पर मिल गया है और हमें सब कुछ यहीं पर चाहिए भी, और हकीकत बात भी यही है कि उनके लिए आखिरत में कोई हिस्सा नहीं है, उनका आखिरत में कोई जो है किसी किस्म का कोई मामला, बल्कि ईमान वालों के लिए आखिरत में जो है उनकी ज़िंदगी गुजारने का और अपनी मन चाही ज़िंदगी गुजारने का वहाँ पर इख्तियार मिलेगा। तो दोस्तों वो मसला ईमान वालों का है कि गैरों के लिए तो कि अगर ईमान के साथ दुनिया से जाता है तो अल्लाह ताला के यहाँ उसका जो इस्तकबाल होगा, जैसे ही मौत उसे आएगी 500 फरिश्ते उसके इस्तकबाल के लिए आएंगे और उसकी मौत इस तरह से आएगी, हदीस पाक के अंदर आता है कि जिस तरह से आटे में से कोई बाल अगर गिर गया हो, आटे में कोई बाल चला गया हो, उस बाल को आटे में से किस तरह से निकाला जाता है, इस तरह से निकाला जाता है कि खुद उस आटे को भी पता नहीं चलता है और आहिस्ता से पूरा बाल बाहर आ जाता है और कोई वो पूरा आटा अपनी जगह पर सही सलामत रहता है, उसको कोई तकलीफ नहीं हुई। तो इस तरह से ईमान वालों को बगैर किसी तकलीफ के जो है मौत आती है, 500 फरिश्ते उसके इस्तकबाल के लिए आते हैं। तो लेकिन जहाँ पर गैर ईमान वाला जब उसके दुनिया से जाने का वक्त होता है, क्या होता है, जिस तरह से ईमान वालों का इस्तकबाल हो रहा होता है वही गैर ईमान वालों का, उनका इस्तकबाल नहीं, अब वो सारा मामला उनके साथ खत्म हो गया, जो सारी छूट उन्हें दी गई थी। वही समझते थे दुनिया को हमने जन्नत बना लिया है, दुनिया हमारे लिए सब कुछ है, लेकिन आज वो सारी चीज़ों को छोड़ने का वक्त आ चुका है और ऐसी उनकी मौत आती है, ऐसी मौत उनकी मौत आती है, ऐसी रूह निकलती है कि जिस तरह से यूँ आता है कांटेदार दरख्त पर, कांटेदार दरख्त के ऊपर कोई चादर डाल दी जाए, फिर उस चादर को खींचा जाए, तो जिस तरह से कांटेदार दरख्त के ऊपर जब किसी चादर को डाला जाएगा और उस चादर को खींचा जाए तो बताओ क्या वो चादर सही सलामत, और जिस तरह से चादर को उस दरख्त पर डालने से पहले जो उसकी पोजीशन थी, उसको वहाँ से खींचने के बाद क्या उसकी वो पोजीशन बरकरार रहेगी, उस दरख्त की पोजीशन में बरकरार रहेगी और उस चादर की वो पोजीशन बरकरार रहेगी या नहीं रहेगी? तो जाहिर सी बात है कि उसकी वो पोजीशन बरकरार नहीं रहेगी, वो पूरी चादर के अंदर
जगह जगह जो है उसमें जो है सुराख हो जाएंगे और अपने साथ कई सारे कांटों को लेकर के आएगी और पूरी चादर की शक्ल बदल जाएगी। क्यों? कि तुमने उसे जो है एक कांटेदार दरख्त के ऊपर डाल दिया और उसे वहां से हटाया नहीं। यानी जिस तरह से उस चादर को वहां से ऊपर से इस तरह से उठा लिया जाए तो भी उसमें कुछ ना कुछ तकलीफ तो हो जाएगी, लेकिन यूँ आता है इस तरह से नहीं बल्कि उसे वहां से खींचा जाए। जो कांटेदार दरख्त के ऊपर से किसी चादर को डाल करके जब उस चादर को खींचा जाएगा तो पता नहीं उस चादर वो चादर अपनी शक्ल भी उसकी शक्ल भी रह पाएगी या नहीं रह पाएगी। हो सकता है उसके चारे सारे चीतले चीतले हो जाए। तो यूँ कहने का मतलब ये है कि ये तो एक मिसाल के तौर पर बताया गया है कि इससे कितनी ज्यादा तकलीफ होगी और कितनी परेशानी के अंदर वो आ जाएगा एक गैर ईमान वाला कि इस तरह से उसकी मौत आती है। तो दोस्तों अल्लाह ताला का कितना बड़ा शुक्र है, उसका कितना बड़ा एहसान है कि उसने ईमान वाले घर में पैदा किया है कि हमको इस लाइन से किसी किस्म की किसी तफ्तीश की या इसमें किसी किस्म के कोई जो है गौर व खोज करने की क्या हम सही रास्ते पर है। अल्लाह ताला ने सही रास्ते पर सही घर के अंदर ईमान वाले घर के अंदर और कामयाबी का की जो जमानत है एक ईमान वाले के साथ सबसे बड़ी दौलत ये है कि उसके पास ईमान की दौलत है जो कामयाबी की जमानत है दुनिया और आखिरत के अंदर उसकी कामयाबी की जमानत देता है। ऐसी चीज के अंदर अल्लाह ताला ने ऐसे घराने के अंदर उसे पैदा किया है। बस जरूरत यह है कि अपने उस ईमान की कदरदानी करे। अल्लाह ताला के जो अल्लाह ताला ने जो उसे कीमती तोहफा अता फरमाया है ईमान की दौलत अता फरमाई है उसकी वो जो है देखरेख करता रहे उसकी वो हिफाजत करता रहे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सुन्नतों की वो पाबंदी के अंदर रहे तो क्या होगा, दुनिया हर एक की गुजर रही है। दोस्तों को ऐसा नहीं है कि अगर वो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाबंदी से दूर रहेगा अल्लाह ताला से दूर रहेगा रब्बे जुल जलाल की फरमाबरदारी से वो दूर रहेगा और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों से वो दूर रहेगा और अपनी ज़िंदगी को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को माइनस करके अपनी कामयाबी को अगर दुनिया के अंदर देख रहा है तो दोस्तों को वो बहुत बड़े खसारे के अंदर बहुत बड़े नुकसान के अंदर है। हो सकता है दुनिया के अंदर कुछ ना कुछ उससे फ़ायदा मिल जाए लेकिन एक बहुत बड़े आखिरत के खसारे के अंदर अपने आप को फंसा रहे। ये दोस्तों इसमें अपनी कामयाबी नहीं है, कितने बड़े अफसोस की बात है। एक ईमान वाला अपनी कामयाबी को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हट करके अपनी कामयाबी को देख रहा है और अपनी कामयाबी को और अपने मुस्तकबिल को और अपने औलादों के मुस्तकबिल को अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हट करके वो देखना चाहता है। एक ईमान वाले से इस तरह की उम्मीद कभी भी नहीं की जा सकती, सबसे पहली बात। दूसरी बात यह है कि हम यूँ समझते हो कि हम दुनिया के अंदर रह करके और इस दुनिया में ज़िंदगी के अंदर रह करके चैन सुकून राहत इत्मीनान के साथ हम जिंदगी को गुजार लें, हम कोई तकलीफ ना आए कोई मुसीबत ना आए। दोस्तों को याद रखें दुनिया को अल्लाह ताला ने इत्मीनान वाली ज़िंदगी इत्मीनान वाली जगह नहीं बल्कि इम्तिहान वाली जगह बनाया है। ये इत्मीनान की जगह नहीं है, ये चैन सुकून वाली जगह नहीं है बल्कि अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल ने इस दुनिया को मेहनत की जगह और जो है इम्तिहान की जगह बनाया है। और जो शख्स अपने आप को मेहनत के अंदर रखता है और इसी तरह से इम्तिहान के अंदर रखता है तो क्या होगा, वो इम्तिहान के अंदर रखने वाला शख्स रहने वाला शख्स जो है कभी भी वो इत्मीनान को महसूस नहीं कर सकता है बल्कि उसे ये है कि मेरा अभी इम्तिहान का वक्त चल रहा है और मैं इसमें इत्मीनान ढूंढ रहा हूँ। हालांकि अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल ने इस दुनिया के अंदर इत्मीनान रखा ही नहीं है बल्कि ये हमारे लिए इम्तिहान की जगह है। हर जगह से मुसीबतें आएंगी, हर जगह से परेशानी आएंगी। जो परेशानी वो एक ईमान वाला अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अगर वो खुश नहीं कर सकता है, वो नाराज करने वाले तमाम जो है बुरे काम और सारी चीज़ों को वो कर रहा है फिर वही चाहे तो इत्मीनान के साथ जिंदगी गुजार ले, ऐसा कभी भी नहीं हो सकता है। और गैरों से गैरों के साथ
वो चाहता है कि वफादारी लोग हमारे साथ निभाए, ऐसा कभी भी नहीं होगा। दूसरे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साफ तौर पर फरमाया है, अल कुफ्र मिल्लतुन वाहिदा, ये सारा का सारा कुफ्र एक है, सारा कुफ्र एक है। यानी अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अलावा, इस दीन इस्लाम के अलावा जितने भी सारे लोग हैं, ये सब के सब अंदर से एक है। हो सकता है कोई तुम्हारे साथ कम हमदर्दी करे, कोई ज्यादा करे, कोई कम तकलीफ पहुंचाए, कोई ज्यादा तकलीफ पहुंचाए, कोई बहुत ज्यादा पहुंचाए, कोई दरमियानी तरह की पहुंचाए, लेकिन सब के सब अंदर से एक है। तो इसलिए दोस्तों को ईमान वालों को जरूरत है वो अपनी कदरदारी करें, जिस रास्ते पर अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें डाला है, जिस तरीकों को सिखाया है, जो हमारी कामयाबी की जमानत देता है, हमें जरूरत है अपने ईमान की कदरदानी हमें खुद करनी होगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल की कदर के अल्लाह ताला को एक मानना, अल्लाह ताला की फरमाबरदारी करना, रब्बे जुल जलाल के अहकामात की फरमाबरदारी करना, वो सब के सब दोस्तों हमें खुद करना होगा। एक ईमान वाले को अपनी जिंदगी की तरजीहात के अंदर इस बात को जो है दोस्तों को जमाना होगा कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतें हमारी जिंदगी के अंदर 100% पैदा हो जाए। गैर कभी भी तुम्हारी इज्जत उस वक्त तक नहीं कर सकता है जब तक खुद हम अपनी इज्जत न करें। हम अपने अपने कुरान करीम की इज्जत हमें खुद करनी होगी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एहतराम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत, आपके रफाते शान और बुलंदी, ये खुद हमें करना होगा। गैर हमारे लिए कभी इसमें आगे नहीं आएगा। हम चाहते हैं कि यह एहतराम और ये अजमत हम गैरों से लें। दोस्तों को गैर इस बात के पाबंद नहीं है, गैर कभी भी वो हमारे कुरान करीम की इज्जत वो क्यों करेगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मानदानी वो इज्जत क्यों करेगा। ये इज्जत हमें खुद जो है दोस्तों को करनी होगी। हमारी जब तक जो है हम खुद इस एहतराम के अंदर, इस अजमत के अंदर, जब तक हम जो है दोस्तों को इज्तिमाई तौर पर जब तक हम जो है आगे नहीं आएंगे, और दोस्तों हमें अपने अहकामात की, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत की, आपके सुन्नतों की पाबंदियां खुद नहीं करेंगे, तो दोस्तों गैर हमारे इस जो है इस तमाम चीज़ों का, हमारे जो है रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेरुखी का ये फायदा गैर उठाते रहेंगे, और हमेशा से ऐसा होता आया है। दोस्तों इसलिए हमें जो है अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत और वह एहतराम हमें खुद करना होगा। और दोस्तों इस बात को समझे, ये हमारी और आपकी कामयाबी की जमानत है। इसमें हमेशा हमेशा की कामयाबी की जमानत हमारी इसमें, गैर इस बात के पाबंद नहीं है, लेकिन ईमान वाले तो इस बात का पाबंद है कि वो अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को जानता है, पहचानता है, तो उसके लिए जरूरी है कि उसकी जिंदगी में वो बात नजर आए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी उसकी जिंदगी में नजर आए, रब्बे जुल जलाल की फरमाबरदारी उसकी जिंदगी में नजर आए। कि दोस्तों को कोई चीज जब दिल के अंदर है, वो एहतराम उसके दिल में है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजमत उसके दिल में है, और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफ़ात शान और बुलंदी उसके दिल के अंदर वो लेकर के चलता है, तो दोस्तों ये बात नजर क्यों नहीं आती है, वो बात उसकी जिंदगी के गुजारने के तरीकों से पता क्यों नहीं चलती है। तो दोस्तों जिस तरह से जिंदगी गुजारेगा, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जगह पर भी फरमाया, या अबा सुफियान वल्लाहि इन्नकुम लतमूतून कमा तहयून, कि तुम लोग उसी हाल में मरोगे जिस हाल में जिंदगी गुजारोगे, और उसी हाल में कल कयामत के दिन उठाए जाओगे जिस हाल में के मरोगे। ये सारी लड़ी एक तरह से है, ऐसा कभी नहीं होगा जिंदगी हम गैरों के तरीकों के ऊपर गुजारे और मौत हमें ईमान वालों की हालत में आ जाए, और कल कयामत के दिन हमारा हश्र जो है ईमान वालों की फेरिस्त में हो जाए, और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के गुलामों की फेरिस्त के अंदर हो जाए। ऐसा कब हो सकता है? ऐसा तो तब होगा जब अपनी जिंदगी को यहाँ जो है अपने तमाम लोगों के दरमियान, अपने रिश्तेदारों में, अपने दोस्त अहबाब में, अपने माँ बाप के बीच में, अपने बच्चों के बीच में, अपने समाज के बीच में, उन तमाम लोगों के बीच में रह करके अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी करेगा, तो क्या होगा? मौत के वक्त में उसका इस्तकबाल होगा। 500 फरिश्ते उसके इस्तकबाल के लिए आएंगे। और एक हदीस पाक के अंदर जो आता है,
कि मलकुल मौत जो है वो हर नमाज में लोगों की निगरानी करते हैं, लोगों की क्या करते हैं, हर नमाज में लोगों की निगरानी करते हैं। और एक हदीस में यूं भी है कि जिस शख्स को कसरत से मस्जिद में आता हुआ देखो उसके ईमानदारी की गवाही दो। तो दोस्तों जो शख्स कसरत से मस्जिद में आता है तो ऐसे लोगों को मलकुल मौत जो है मौत के वक्त के अंदर उसके साथ आसानी का मामला फरमाते हैं। और लोगों के कलमा तलकीन करने से पहले मलकुल मौत खुद उसे कलमे की तलकीन करते हैं और जो है उसके साथ आसानी का मामला फरमाते हैं। और उन लोगों को उसके जो रिश्तेदार लोग हैं उनके नहलाने से पहले फरिश्ते उसको नहला देते हैं। और दुनिया का जो कफन है उस कफन के पहनाने से पहले फरिश्ते जो है जो जन्नत से अपना कफन लेकर के आते हैं उस दुनियावी कफन को पहनाने से पहले पहले जन्नत का कफन उसे पहना दिया जाता है। और कब्र में जब उतारा जाता है तो जो है जन्नत की खिड़कियां खोल दी जाती हैं ताकि वहां की हवाएं इसे आती रहे। और दोस्तों जिस वक्त में दोबारा इसके अंदर रूह को फूंका जाता है, दोबारा रूह को डाला जाता है, तो दो फरिश्ते उसे सवाल जवाब करने के लिए आते हैं। वो तमाम सवालों के जवाब उसके लिए आसान बना दिए जाते हैं। क्यों? कि इसी हाल में उसने दुनिया के अंदर जिंदगी को गुजारा है। तो ये कभी नहीं हो सकता है कि जिस हाल में वो जिंदगी को गुजारे मौत के वक्त में उसे भूल जाए, ऐसा नहीं हो सकता है। बल्कि दोस्तों ऐसा होता ही नहीं है कि अल्लाह ताला उसके साथ भी रहम का मामला फरमाते हैं। जो शख्स जो है दोस्तों एक कायदा है कि दुनियावी जिंदगी में रह करके जो शख्स अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भूल करके जिंदगी नहीं गुजारेगा तो मौत के वक्त में और कब्र के अंदर, हशर के अंदर, कल कयामत के महशर के अंदर तो अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल की इसे जरूरत होगी तो अल्लाह ताला भी इसे नहीं भूलेगा। बल्कि उन तमाम मकामात पर रब्बे जुल जलाल की शफ़क़त का हाथ इसके ऊपर रहेगा। और यूं आता है कि अर्श का साया इसे नसीब होगा। ये सारी चीजें कब हुई कि इस वजह से हुई कि दुनियावी जिंदगी में अपने नफ्स के ऊपर रहम खाया था, अपने आप के ऊपर रहम खा करके अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की पाबंदियों के अंदर रह करके जिंदगी को गुजारा है। और दोस्तों यहाँ पर एक फर्क को और समझे कि जैसे आपने देखा होगा कि एक कोई नाबीना शख्स है, अंधा है, वो किसी चीज को देख नहीं सकता है। तो अगर वो यूं कहे यानी वो किसी चीज को देखने की ताकत नहीं, इसलिए उसके पास आँख ही नहीं, और फिर अगर वो आगे चल करके यूं कहे कि मैंने आज तक किसी गैर महरम को मैंने नहीं देखा है, मैंने आज तक किसी गैर महरम को नहीं देखा है, तो दोस्तों उसके अंदर उसका कमाल नहीं है। इसमें उसका क्या कमाल है? अगर वो महरम को भी देखना चाहे तो क्या देख सकता है? नहीं देख सकता, इसलिए कि उसके पास आँख ही नहीं है। ऐसे ही कोई फकीर आदमी है, वो यूं कहे मैं किसी के सामने में तकब्बुर से, और जैसे हम लोग कहते कड़ी से, तो तकब्बुर में किसी के सामने नहीं करता हूँ। अगर वो फकीर आदमी अगर किसी के सामने तकब्बुर से और गुस्से से मांगेगा क्या कोई उसे दे देगा? उसे तवाजो करना पड़ेगा, उसे लोगों के सामने छोटा बनना पड़ेगा, अपना हाथ फैलाना पड़ेगा, लोगों के पास जाना होगा। तो इसमें उसका कोई कमाल नहीं है। कमाल इसके अंदर है जिसे आंखें दी गई हो, हर तरह की ताकत उसके पास है, अल्लाह ताला के गुनाह में अगर मुब्तला होना चाहे कर सकता है, लेकिन उसने जो कलमा पढ़ा है अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गुलामी का दम मरा है, ये उसमें उसका कमाल है। अल्लाह ताला ने उसके अंदर फिस्क व फुजूर का मादा भी रखा है और अपनी इताअत और फरमाबरदारी का भी मादा रखा है। अब जो है अगर उसने अपने जो है दुनिया के अंदर रह करके अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी के अंदर, इताअत गुजारी के अंदर और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नतों के अंदर और आपकी फरमाबरदारी के अंदर रह करके अगर उसने जिंदगी को गुजार करके अपनी दुनिया और आखिरत को संवारा है, तब जाके जो है वो आता है इसमें अब इसका कमाल है। ये इसीलिए दोस्तों अपने नफ्स को आता है कि मन चाहे जिंदगी छोड़ करके रब चाहे जिंदगी को गुजारने का जो
जो जो जो वक्त है ये दुनियावी जिंदगी है कि अपने आप को अपने नफ्स को दबा करके अपने जो है अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की फरमाबरदारी के अंदर रहेगा, इताअत गुजारी के अंदर रहेगा, माँ बाप की फरमाबरदारी है, अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को लेकर के वो चलेगा तो क्या होगा, मौत के वक्त के अंदर, कब्र के अंदर, हशर के अंदर और तमाम जो चीज़ें मराहिल जितने आने वाले हैं वो सब के सब के अंदर इसके लिए आसानियाँ पैदा होती चली जाएंगी और मौत से बहशत नहीं होगी। मोमिन जो है वो हमेशा जो है क्या करता है, उससे मौत उसके लिए तोहफा है, लेकिन कब, जब अल्लाह रब्बुल इज्जत वल जलाल को राजी करने वाले आमाल के अंदर अपने आप को रहेगा और इसी तरह से जिंदगी गुजारेगा तो क्या होगा, मौत